हेलो एवरीवन, वेलकम टू अवर चैनल संगीता ब्यूटी वर्ल्ड। तो इशू का आज हेयर कट करने वाली हूँ। हेयर काफी अच्छे लॉन्ग हो गए हैं, लेकिन बीच बीच में हेयर कट करते रहना चाहिए वरना हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो जाती है। तो थोड़ा सा शॉर्ट करूंगी, साथ ही साथ ना मैं आयुषी को आज हेयर कट की प्रैक्टिस भी करवाने वाली हूँ। तो जिनको जिनको भी बॉब हेयर कट करने में प्रॉब्लम होती है, इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आप प्रॉपर अच्छे से सारा प्रोसेस सीख सकें। तो सबसे पहले हेयर को खूब अच्छे से गीला करके कोम करके टेम्पल फ्री कर लेना, जो कि प्रोसेस में ऑलरेडी कर चुकी हूँ। ठीक है, तो अभी हम सेक्शन डिवाइड करेंगे। सेक्शन कैसे डिवाइड करना वो मैं आपको बता देती हूँ। तो बहुत इजी सा प्रोसेस बताऊंगी जिसमें आपको बिल्कुल भी डिफिकल्टी ना हो। तो इस तरीके से सेक्शन डिवाइड करेंगे। नीचे डाउन करो। लेंथ आप मेजर कर लोगे कि कितना शॉर्ट करना है। तो बीचों बीच से पहले हेयर को लेंगे। गाइडलाइन हमेशा बीच से ही बनाएंगे, ठीक है। जैसे बीच के ये हेयर हैं तो इस तरीके से कट करें। थोड़ा थोड़ा शॉर्ट करने वाली हूँ। बेटा इतना करूँ ना, देखो चलेगा, ठीक है। नीचे डाउन करो। तो इश्यू को बहुत ज़्यादा शॉर्ट नहीं चाहिए, मीडियम करना है। स्ट्रेट कट करेंगे, ठीक है। तो ये गाइडलाइन रेडी हो चुका है। अब यहाँ से हेयर को लें, कटिंग करने वाले हेयर को भी मिक्स कर लें, इक्वल कट कर दें, ऐसा। ये देखिए कितना प्रॉपर अच्छे से हमारा गाइडलाइन ये बना, और उसके साथ जो हेयर बचे थे उसको भी मैं कट कर ली। इसके बाद हेयर को ओपन करेंगे, सिर को सीधा कर लें। अब इस तरीके से देखिए, ऐसा मिलान करते हुए हेयर को निकालना है। देखिए एक बार में इतना हेयर निकल गया। अब इधर वाले हेयर को भी इस तरीके से एक साथ में निकालेंगे। कहीं भी अगर ऊपर नीचे हो जाता है तो आप उसको आराम से इवन कर लें, आपकी अपनी पार्टिंग को। बीच में अगर आपको लगे कि हेयर ड्राई हो गया तो उसको गीला कर लें, क्योंकि गीले हेयर के साथ कट करना इजी होता है, हेयर उड़ते भी नहीं है और आपको परफेक्ट मेजरमेंट भी मिलता है। तो देखिए ये बड़े हेयर हैं और अंदर वाले ये छोटे हेयर हैं, तो जस्ट इसके बराबर हमको कट करना है। जो अंदर वाला हेयर है ना उसके बराबर। ये आप देख सकते हैं, ये छोटे वाले हेयर दिख रहे होंगे आपको यहाँ पे। अब इसके बराबर ऐसा कट कर देना है, ना ऊपर ना नीचे, बराबर। इससे ज़्यादा बॉब हेयर कट का प्रोसेस आपको इजी वे में मिल ही नहीं सकता, मैं सच बताऊं तो। और परफेक्ट वे में करना है तो आपको ये टेक्निक फॉलो करनी पड़ेगी। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि एक साथ में ही पूरे बालों को कट करना स्टार्ट करते हैं। वैसा गलती आप मत करिएगा। कभी भी बॉब कट आपका परफेक्ट नहीं होगा, और या फिर आप उसमें बहुत टाइम लगा लगा के कट करोगे तो भी आपको ये वाला प्रोसेस करके देखिएगा और वो वाला, दोनों में बहुत फर्क दिखेगा। ये हो गया, ये देख सकते हैं 2 लेयर्स मेरी डन हो गई हैं। इसी तरीके से पूरे बालों पे कट करना है। पतले पतले से सेक्शन डिवाइड करोगे तो आपको आसानी होगी गाइडलाइन के साथ कट करने में। मोटा सेक्शन मत एक साथ लीजिएगा वरना दिखेगी नहीं गाइडलाइन अच्छे से। एक्स्ट्रा हेयर को सिक्योर करते चलेंगे। अब मैं यहाँ पे आयुषी की भी प्रैक्टिस कराने वाली हूँ। तो अब आयुषी करेगी और आप लोग देखिए कैसे करना है। चलिए नीचे डाउन करो, हाँ ऐसे ऐसे,
तो यहाँ पे आयुषी की भी मैं साथ के साथ थोड़ी सी प्रैक्टिस कराऊंगी। कहाँ है गाइडलाइन? अंदर है ना। हाँ, ये जो छोटे वाले हेयर दिख रहे हैं ना, ये वाले अंदर के, उसी हिसाब से मेजर करो। थोड़ा बड़ा कट करना ताकि मैं कट कर सकूँ। नीचे लेके आओ, और नीचे, और नीचे, बस अब कट करो। तो मैं इस तरीके से प्रैक्टिस करवाती हूँ पार्लर में लोगों को। जब आप प्रैक्टिस करवाएं ना, तो थोड़ा सा लंबा रख रख के कटिंग करवाएं, ताकि जब बाद में फिनिशिंग देने का समय आए तो आप अच्छे से करके दे सकें एज अ ब्यूटिशियन। तो मैं अभी देखिए थोड़ा थोड़ा सा कट करा रही हूँ प्रैक्टिस के लिए। नीचे झुकाओ, सिर को डाउन करने बोलो। ये चीज बहुत ध्यान रखनी होती। हाँ, ये फेस को सामने डाउन करें। अब कट करो। हाँ, देखिए मैं बहुत थोड़ा थोड़ा सा कट करा रही हूँ। इसके बाद मैं फिनिशिंग दूंगी। जब स्टार्टिंग में कटिंग की प्रैक्टिस करो तो कैसा फील हो रहा है आयुषी? अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है कि डर लग रहा है? डर नहीं लग रहा है। अच्छा लग रहा है। ओह वाओ। तो देखिए मैं बहुत थोड़ा थोड़ा सा कट करवाई थी। गाइडलाइन यहाँ है, बट काफ़ी नीचे से मैं कटिंग कराई थी ताकि मैं अच्छे से शेप दे सकूँ। तो इस तरीके से थोड़ी थोड़ी सी मैं प्रैक्टिस करवाती हूँ कटिंग की, ताकि डर भी निकल जाए और एक आइडिया भी लग सके कि किस तरीके से करना होता है। अब मैं इसमें परफेक्ट शेप देने वाली हूँ जहाँ से गाइडलाइन है। नीचे करो बेटा। और एक बात मैं बता दूं, बड़ों का हेयर कट करना इजी होता है, बट बच्चों का नहीं। बच्चों की कटिंग में काफ़ी चीज़ों का ध्यान रखना होता है। क्योंकि बच्चे ना कभी सिर हिला देते हैं तो कभी कुछ, परफेक्ट बैठते नहीं हैं अच्छे से। नीचे करो बेटा। और आपको ना ये सिर की पोजीशन का भी ध्यान रखना होगा। सिर को डाउन करा के ही कट करोगे तभी अच्छे से होगा ये। ऐसे करो। इशू हेयर कट कराने में बहुत वो करती है, उसको लंबे ही बाल चाहिए। बट अभी से अगर हेयर कट नहीं करके दूंगी तो फिर हेयर फॉल होने लगेगा और हेयर डैमेज भी होंगे। तो कटिंग करना बहुत ज़रूरी है, चाहे थोड़ा ही थोड़ा क्यों ना। अब देखिए ऊपर वाले हेयर को इस तरीके से ओपन कर देंगे और स्ट्रेट पार्टिंग कर लेंगे मिड तक। ओके, पूरे बालों को पीछे की तरफ ही डाउन करें। नीचे डाउन करो बेटा। नीचे झुकाओ और इस तरीके से ग्रिप करें। ये देखिए गाइडलाइन हमें दिख रही है। ये आप देख सकते हैं, छोटे हेयर ये वाले, और ये मुझे ऊपर से भी प्रॉपर अच्छे से विजिबल हो रही है। इसको देखिए इस तरीके से बराबर कट करेंगे। देखिए कितना परफेक्ट हुआ है।
और कटिंग हर जगह आपको बराबर करनी है, कहीं पे तिरछा नहीं कट करना है। बस जहाँ का हेयर है वहीं पे रख के कट करेंगे, ऑटोमेटिक उसमें एक अच्छा सा शेप क्रिएट होते चला जाएगा। नीचे डाउन करो बेटा। हाँ, मम्मी बैठ रही है। ऐसे करो बेटा, उधर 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 उधर। ये देखिए, ये पूरा हेयर कट अच्छे से डन हो गया। नीचे देख सकते फ्लोर पे इतना सारा हेयर कट कर दी मैं। बीच वाले हेयर को एक साथ ऐसा मिलाते हुए कट करते हैं। ये देखिए, बस इतना इनफ है। बीच पार्टिंग से ही कटिंग करें, चाहे जब करें। और मैंने 1-1 इंच के समथिंग या 2-2 इंच लगभग हेयर कट किया हुआ है, ज़्यादा नहीं। अब ऐसे कटिंग में बच्चा चाहे तो स्ट्रेट पार्टिंग करे या साइड पार्टिंग करे, हर तरीके से अच्छा दिखेगा। तो देखा ना कितना इजी वे में मैं आपको बताई हूँ। इसके बाद आप ब्लो ड्राई कर सकते हैं बालों को, या फिर घर पे ही ना कोम की हेल्प से इस तरीके से बालों को दबा दबा के इन कर सकते हैं। इस तरीके से कटिंग प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। और वीडियो में बहुत ज़्यादा बीच बीच में आपको आवाज़ें सुनाई दी होंगी, ऐसा चिल्लाने की, कभी रोने की, इसलिए मैं वीडियो म्यूट कर देती हूँ और बाद में वॉइस ओवर डालती हूँ। क्योंकि पार्लर के जस्ट सामने हैं कुछ ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा ऐसी आपस में चिल्लाते रहते हैं, और कितना भी रहे बट आवाज़ आ ही जाती है। तो डिस्टरबेंस ना हो आप सबको, इसलिए मैं म्यूट करती हूँ। बट आप लोगों का डिमांड रहता है कि ओरिजिनल साउंड के साथ में वीडियो अपलोड करें, तो आज मैं ओरिजिनल जैसा भी कट की हूँ लाइव सेम वैसे ही का वैसे वीडियो डाल दी। जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ओवर आवाज़ें आ रही थी वहाँ पे मैं म्यूट कर दी हूँ, बाकी सब आपको ओरिजिनल में दे रही हूँ। साथ के साथ यहाँ पे ब्लो ड्राई करने का तरीका भी बता दे रही हूँ। सेक्शन वाइज हेयर को लेना है और इन कर्ल्स करते हुए चले जाना है। ये सब कटिंग ऐसे होते हैं ना कि अगर आप सेट नहीं भी करते हो तो भी अच्छा लगता है। आप घर पे हो ब्लो ड्राई मत करो चलेगा, लेकिन हाँ अगर आप पार्लर में कटिंग कर रहे हो, क्लाइंट आए कट कराने के लिए, तो फिर आपको ये सारा प्रोसेस करके देना होगा। तो ये हो गया है यहाँ पे डन। और ये हेयर कट करने के जस्ट बाद ही इतनी बारिश स्टार्ट हो गई थी, लाइट भी ऑफ हो गई थी। वो तो शुक्र था कि पूरा फाइनल लुक आप लोगों के साथ में शेयर कर पाई। तो ये देखिए इस तरीके से डन हो गया। इशू को भी यही था कि जल्दी मुझे फ्री करो, मुझे खेलने जाना है, क्योंकि एकदम ठंडा मौसम हो रखा था। और आज आयुषी ने भी अच्छे से प्रैक्टिस की। आप लोग बताना कि कैसा लगा आज का ये हेयर कट। और प्रैक्टिस के लिए इसी तरीके से आप करें, जैसे कि थोड़ा थोड़ा कट करके धीरे धीरे रियल हेयर पे प्रैक्टिस करें। डमी हेयर पे कट करना अलग होता है, रियल हेयर पे कट करना अलग हो जाता है। तो आपका डर तभी ख़त्म होगा जब आप रियल बालों पे कटिंग करोगे। तो अगर क्लाइंट का 2 इंच बाल कट करना है तो आप आधा इंच कट करके उसमें प्रैक्टिस करें और उसके बाद करवाएं। अगर आप पार्लर में सिखा रहे हैं तो, और फिर उसके बाद आप अच्छे से फाइनल शेप दें। जैसे मैं आयुषी से आधा इंच कट करवाई हूँ और उसके बाद जो प्रॉपर शेप देना था वो मैं खुद कट की हूँ। तो इससे क्या रहता है कि जो स्टूडेंट्स हैं उनकी प्रैक्टिस भी हो जाती है और क्लाइंट के जो हेयर कट है वो भी बहुत अच्छे से हो पाते हैं। तो चलिए फिर कल मिलती हूँ, बाय बाय।